नकली एंटीबायोटिक दवाएं खांसी के सिरप की आगरा में सप्लाई। ड्रग विभाग द्वारा जांच को भेजे गए 39 दवा के नमूने हुए फेल। लैब रिपोर्ट आने के बाद हुआ खुलासा, नामी कंपनियों के नाम से बन रही थी नकली दवाएं। रिपोर्ट आने के बाद 45 दवा विक्रेताओं के लाइसेंस किए निरस्त। 20 प्रकार के एंटीबायोटिक टैबलेट, 5 तरह के गैस के कैप्सूल, 14 प्रकार के खांसी के सिरप के नमूने हुए फेल। प्योर एंड क्योर हेल्थ केयर, हिमालय मेडिटेक, अल्फा प्रोडक्ट, कैडिला हेल्थ केयर, एकेम्स, स्माइलेक्स हेल्थ केयर, वीके लाइफ साइंसेज, अबॉट हेल्थ केयर, रेक्सट्यूज, विंग्स सहित कई नामी कंपनियों के नाम से बनाई जा रही थी नकली दवाएं। दोषी फार्म मालिकों सहित कंपनियों पर दर्ज कराए गए 12 मुकदमे। होलसेल और रिटेल के दवा विक्रेता नकली दवाओं की सील करने में शामिल। अप्रैल 2023 से मार्च 2024 तक भेजे गए थे जांच को 39 दवाओं के नमूने। पिछले वित्तीय वर्ष में विभाग द्वारा जो नमूने लिए गए थे उसमें लगभग 39 प्रकार की दवाइयाँ अधोमानक और नकली पाई गई हैं, जिसमें काफ़ी नामी गिरामी कंपनियों के भी प्रोडक्ट बना के बेचे जा रहे थे। अभी तक लगभग 12 दोषी व्यक्तियों और फर्मों के विरुद्ध कार्रवाई करके उन पर मुकदमा किया जा चुका है। बाकी की व्यवस्था की जा रही है। विभाग इस पर बड़ा ही सतर्क है कि आगरा में नकली और अधोमानक दवाएं ना बिकने पाए, इसलिए निरंतर छापेमार कार्रवाई की जाती है और संदिग्ध होने पर उनके नमूने लिए जाते हैं। नमूने की रिपोर्ट प्राप्त होने के बाद उस व्यवस्था के बाद संबंधित दोषी व्यक्तियों के खिलाफ और फर्मों के विरुद्ध कार्रवाई की जाती है। तो जो नमूने फेल हुआ उसमें किस प्रकार की दवाएं सिरप थे, उसमें मतलब किसके यूज में आ रही थी? वो जो नमूने लिए गए जो फेल हुए हैं उसमें लगभग टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, ड्राई सिरप तरह की दवाइयाँ थी। मोस्टली उसमें एंटीबायोटिक दवाइयाँ थी, खांसी के सिरप थे, दर्द निवारक दवाइयाँ थी, गैस के कैप्सूल थे, इस टाइप की दवाइयाँ जो पाई गई हैं। तो ये क्या ये नामी कंपनियों के नाम से दवाई बनेगी? हाँ, कुछ इस टाइप की नामी कंपनियों के नाम से भी नकली दवाई बना रहे थे, जिसमें एबॉट के नाम से बनाई जा रही थी, प्योर एंड क्योर के नाम से बनाई जा रही थी और बाकी अन्य कंपनियों द्वारा भी नकली दवाई बना के बेची जा रही है। क्योंकि सर ये नकली फेल हुआ उसमें एंटीबायोटिक दवाएं सबसे ज्यादा निकली हैं, सिरप खांसी निकली, तो आप घरों में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होती है, तो कैसे लोग पहचान करें कि सही लोगों को जानकारी देना चाहिए अगर वो लेने से पहले एक बार उसको चेक कर सकते? आम जनमानस से हमारा यही अनुरोध है और उनसे निवेदन है कि जब भी दवाई लें, अच्छी कोई जो प्रतिष्ठित दवाई की दुकान है उससे लें। बिल अवश्य मांगे उससे, बिल अवश्य मांगे दुकानदार से। यदि बिल नहीं दे तो संबंधित विभाग को सूचित करें और उसका जो QR कोड होता है उसको स्कैन करके देखें, उसमें दवा का नाम, पता, उसकी कंपनी का नाम प्रॉपर डिस्प्ले होता है। इसलिए सभी जनमानस से अनुरोध है कि उसका QR कोड स्कैन करके देखें, दवा का बिल जरूर लें, तभी आप नकली दवा की के चपेट में आने से बच सकते हैं।